हे व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ आईटेल का A33, जो कि न्यू ही चाइना की स्मार्टफोन कंपनी पाकिस्तान में लॉन्च कर रही है। ये बहुत ही बजट फ़ोन है। जो लोग नए नए अपडेट हुए हैं फीचर फ़ोन से स्मार्टफोन पर तो उनके लिए ये बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है, क्योंकि आईटेल हमें दे रहा है 1 GB 8 GB स्टोरेज के साथ एंड्रॉयड 8.1 गो एंड्रॉयड का एक्सपीरियंस सिर्फ 6000 में। तो चलिए आज इसकी अनबॉक्सिंग आपको दिखाते हैं क्या क्या है इसके अंदर बॉक्स में। चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। मेरा नाम है गौरी, आप देख रहे हैं गौरी मॉडर्न टेक। ये बॉक्स आ चुका है हमारे सामने, पीटीए से अप्रूव्ड है। ये पीटीए का स्टिकर लगा हुआ है और पाकिस्तान में एएलसी एयर लिंक इसकी वारंटी प्रोवाइड कर रहा है। 100 डेज रिप्लेसमेंट वारंटी है। अगर आप यूज़ नहीं करते, ऐसे बॉक्स में ही पड़ा रहता है, तो 100 दिन के अंदर आप इसको वापस कर सकते हैं। और 12 मंथ की इसकी एयर लिंक की वारंटी है। तो अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहले ये हमारा स्मार्टफोन इसमें आ जाता है। इसके बाद और इसकी जो चीज़ें हैं वो निकलते हैं। ये चार्जर अडाप्टर है, ये हेडफोन्स हैं। बड़ी अच्छी बात है कि 6000 में मोबाइल फ़ोन के साथ हैंड फ्री भी मिल रहे हैं। तो ये इसकी चार्जिंग केबल है, इसकी बैटरी, और साथ में इसका बैक पाउच भी आता है जिसकी क्वालिटी मैं आपको बता देता हूँ। ये नॉर्मल सिलिकॉन कवर तो नहीं है, लेकिन ये थोड़ा हार्ड है, फिर भी इससे मोबाइल की थोड़ी लुक बेहतर हो जाएगी। तो स्टिकर इसका निकालते हैं। 8 फंक्शन फिंगरप्रिंट, 5 इंच बिग स्क्रीन, 16 GB रोम और 1 GB रैम के साथ ये आता है। तो इसका स्टिकर उतारते हैं, बैटरी इसमें डालते हैं और चालू करते हैं मोबाइल फ़ोन को। और हाँ, ये गिलास में भी इसमें पहले से डला हुआ है। बैक पर इसके ये सिंगल कैमरा है जो 5 मेगापिक्सल का है आई थिंक, और फ्रंट पे इसके 2 मेगापिक्सल का कैमरा है, जो साथ में एलईडी फ्लैश भी है। तो मतलब आप रात को भी सेल्फीज अच्छे से ले सकते हैं। ये इसकी 12 मंथ की जो हमें एयर लिंक वारंटी प्रोवाइड करता है, ये इसका वारंटी कार्ड है। इसके बाद ये क्विक स्टार्ट गाइड है। तो इसके मेन फीचर को मैं देख लेता हूँ, आपके सामने बताता हूँ। एंड्रॉयड 8.1 गो एडिशन, फिंगरप्रिंट स्कैनर, 6000 की रेंज में फिंगरप्रिंट स्कैनर भी साथ आता है। 3G को सपोर्ट करता है ये सिर्फ, और 16 GB 1 GB रैम, 2200 mAh इसकी बैटरी है, 5 मेगापिक्सल बैक कैमरा और 2 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है। 1.3 गीगाहर्ट्ज का इसमें प्रोसेसर है। ये बताया नहीं गया कि कौन सा प्रोसेसर है, लेकिन 1.34 कोर्स का प्रोसेसर इसमें। मोबाइल हमारा इस वक्त चालू हो चुका है। एंड्रॉयड गो एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा दिख रहा है। ये जो रेंज इनकी रखी गई है बजट 5-6 हज़ार का, तो इसमें बहुत ही ये फिट लुक प्रोवाइड करता है। ये सेटिंग में आ जाते हैं। जिस तरह की से इसकी प्राइस है, उतना ये स्लो नहीं महसूस हो रहा। कोई भी ऐप मैं ओपन कर रहा हूँ तो इतना खास स्लो नहीं है। मैं फिंगरप्रिंट सेट करके देखता हूँ कि ये फिंगरप्रिंट सिक्योरिटी कैसी है। जो 6000 में इतनी कम प्राइस में आ रही है, तो ये मैं सिलेक्ट करता हूँ फिंगरप्रिंट पैटर्न। ये कोई सा पैटर्न लगा देते हैं। तो हाइड नोटिफिकेशन, ये ऐसे ही सवाल पूछ रहा है कि आपका फेवरेट कलर, स्पोर्ट्स, ये कोई भी कर देंगे, बस ओके हो जाएगा। तो अब इसके मैं सिलेक्ट करता हूँ किस तरह से हमें इसे कॉन्फ़िगर करना है। अलग अलग जगह पे टच करें और बस इसको कॉन्फ़िगर कर दें। असल में मैं ये करके इसलिए दिखा रहा हूँ कि 6000 में हमें किस तरह की फिंगरप्रिंट की स्क्रीन, ये फिंगरप्रिंट का स्पीड प्रोवाइड करता है। तो अभी ये बिल्कुल हो चुका है, फिंगरप्रिंट इसका लग चुका है। तो मैं आपको इसकी स्पीड दिखाता हूँ। ये देखें, ये लॉक स्क्रीन हो चुकी है। तो इसकी स्क्रीन को मैं टर्न ऑन करता हूँ और ये फिंगरप्रिंट लगाया, और उसी वक्त अपनी ये
प्राइस के हिसाब से बहुत ही तेज काम कर रहा है और पहली ही बार पे ओपन हो रहा है, ये देखें। तो आइटल लेकर आ गई है ये एक स्मार्टफोन अपना नया, जो बिल्कुल बजट स्मार्टफोन है। अगर आप भी नए नए अपडेट हुए हैं फीचर फोन से स्मार्टफोन पर, तो आपको ये बहुत एक अच्छा कदम होगा, क्योंकि 5-6 हज़ार में कोई भी कंपनी आजकल ऐसी कोई स्पेसिफिकेशन और ऐसा मोबाइल स्मार्टफोन प्रोवाइड नहीं कर रही। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ये आइटेल का यही स्मार्टफोन खरीद कर लें, तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। बस आज के लिए इतना ही था। हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ और कमेंट करें। और इस मोबाइल के बारे में जो आपके पास सवालात हों तो वो कमेंट बॉक्स में दें। अगर आप कहेंगे तो मैं इसका मुकम्मल रिव्यू भी आपको आगे करके दिखाऊंगा, लेकिन आपके कमेंट्स और आपकी सजेशन के साथ चलूंगा सिर्फ मैं। ओके, चलते हैं। गोरी शाह साइनिंग ऑफ।